अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज मैं लाया हूँ एक टिप्स। पुरानी से पुरानी खांसी जो जान न छोड़ती हो, उस खांसी के लिए एक लाजवाब किस्म की टिप्स लाया हूँ। तो इसको इस्तेमाल करेंगे ऐसे लोग जिनको दमे का मसला है, उनके लिए भी ये फ़ायदेमंद है। ऐसे लोग जिनको पुराने से पुरानी खांसी है, उनके लिए ये फ़ायदेमंद है। इसको इस्तेमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आप बेहतर सेहत पाएंगे। देखेंगे आप 4 दिन इस्तेमाल करके इसका रिज़ल्ट देखेंगे कि आप जितनी भी अंग्रेज़ी अद्वियात इस्तेमाल कर चुके हैं खांसी के लिए, दमे के लिए, इसका रिज़ल्ट देखेंगे आप हैरान होंगे। खांसी के लिए इसका बेहतरीन टिप्स ये है, इसका सफ़ूफ़ बनाएं और उसमें मिलट्ठी मिलाएं। मिलट्ठी का सफ़ूफ़ आप शामिल करें, जितनी मिकदार में दालचीनी हो उतनी मिकदार में मिलट्ठी का सफ़ूफ़ हो। इन दोनों सफ़ूफ़ को शहद में मिलाएं और सुबह शाम चाटें तो पुरानी से पुरानी खांसी टीबी उसमें ये बहुत नाफे है। खांसी 2 दिन में ही ख़त्म हो जाएगी, चाहे जितनी भी पुरानी हो, आपकी तबीयत बहाल हो जाएगी। लेकिन ऐसे लोग जिनको साथ दमे का प्रॉब्लम है, उन लोगों को चाहिए इसी सफ़ूफ़ के साथ, यानी सफ़ूफ़ दालचीनी और उसके बराबर मिकदार में सफ़ूफ़ मिलट्ठी का लेंगे और इसी मिकदार में जो है ना आप लेंगे 9 से 9 दाने द्राख मुनक्का के और शहद के साथ इनको खाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपका दमा 2 दिन में ही ठीक हो जाएगा। आप इसको इस्तेमाल करें। ऐसे लोग जो दमे के प्रॉब्लम का शिकार हैं, ये तो नकद तरीका है। दमे का मरीज़ का जो है ना, उसको 2 दिन के अंदर ही महसूस होगा कि मेरा कंट्रोल हुआ है मसला या नहीं हुआ। तजर्बा करें और इसको इस्तेमाल करें। मुझे उम्मीद है कि आप लोग इसको इस्तेमाल करके मुझे दुआएं खैर देंगे, क्योंकि इसमें अल्लाह ताला ने सिर्फ फ़ायदा ही फ़ायदा रखा है। इसमें ऐसी कोई चीज़ नहीं जो आपकी सेहत के लिए नुकसानदेह हो। मिलट्ठी ऑलरेडी खांसी का और गले का इन्फेक्शन दूर करने के लिए है। दालचीनी भी वही फंक्शन करती है। शहद भी इसी काम में सबसे आला जो हर्बल चीज़ें हैं, जो कुदरती चीज़ें हैं, उसमें शहद सबसे आला माना गया है। शहद को जितनी भी बीमारियां उन सब का इलाज कहा गया है। तो आप अगर दमे और खांसी का शिकार हैं तो इन दोनों का सफ़ूफ़ बनाएं, उसको शहद के साथ चाटें। अगर दमे का मसला है तो साथ 9 दाने या 7 दाने द्राख नक्का के इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह ताला 3 दिन के अंदर आपको रिज़ल्ट मिलेगा। लंबे चौड़े पीरियड की बात नहीं कर रहा, 3 दिन आप इस्तेमाल करें तो आप इसका रिज़ल्ट देकर हैरान हो जाएंगे। मुझे उम्मीद है कि आप इस नुस्खे को ज़रूर ट्राई करेंगे और इसको ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करना, इस वीडियो को लाइक भी करना, शेयर भी करना। अगर आपको फ़ायदा पहुँचे तो दुआए खैर में याद रखना, क्योंकि ये इंतहाई मुजरब नुस्खा है। ऐसी चीज़ें हैं जो आपके लिए फ़ायदा ही फ़ायदा है, जिनका कोई साइड इफ़ेक्ट, कोई नुकसान नहीं है। थैंक्स, मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।